अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ एक होम रेमेडी शेयर करूंगी। ये नज़ला ज़ुकाम खांसी, हलक में जो नज़ला गिरता है उसका और आवाज़ बैठ जाती है, उसके लिए ये इन सब चीज़ों के लिए बेहद मुफीद है। मैंने ये घर की चीज़ों से ही बनाया है। हर घर में ये सारी चीज़ें मौजूद होती हैं। इसे छोटे बच्चों से लेकर हर उम्र के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलते हैं रेमेडी की तरफ। 1 टेबल स्पून मैंने काली मिर्च लिए, 20 अदद लौंग है, फूल वाली हैं सारी, फूल वाली देख के लेना है, खाली वाली नहीं लेना है। ये 1 टीस्पून कलौंजी है। इन सब का मैं बारीक पाउडर बना लूँगी। मैंने इसका बारीक पाउडर बना लिया है। अब इसको मैं छान लूँगी। ये थोड़ा सा रह गया मोटा मोटा, तो मैं इसे दोबारा पीस लूँगी। मैंने इसे दोबारा पीस लिया है। अब मैं इसे दोबारा छान लूँगी। हमारा अच्छी तरह से पिस गया है, सारा पाउडर बन गया है। अब इसे मैं एक साइड पे रखती हूँ। मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको मैंने धोकर छील लिया है। इसे मैं कश कर लूँगी। ये मैंने कश कर लिया है अदरक को। अब इसका मैं जूस निकाल लूँगी। इन सबको मैं छलनी में डाल दूँगी। अब मैं इसका जूस निकाल लूँगी। मैंने ये जूस निकाल लिया है। अब ये अदरक मेरी ज़ाया नहीं होगी, इसे आप चाय में या अपने खानों में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अदरक का जूस निकल गया है। ये बिल्कुल प्योर शहद है, असली शहद है। इसे मैं डालूँगी इसके अंदर। फोर टेबल स्पून मैंने शहद दिया है। दो टेबल स्पून मैंने अदरक का जूस लिया है। मैंने लौंग, काली मिर्च और कलौंजी का पाउडर बनाया था, वो 1 चमची डाल दूंगी इसके अंदर। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स करना है। शहद और अदरक का जूस एक साथ बिल्कुल मिक्स हो जाए। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। कलौंजी, काली मिर्च और लौंग का पाउडर हमारा जो बच गया है, इसे एयर टाइट जार में भर के रख दें। ये ख़राब नहीं होगा। जब कभी दोबारा आपको बनाना होगा तो आप इसे इस्तेमाल कर लें। बड़े से 1 चम्मच दिन में 2 दफ़ा ले लें, सुबह और रात में। और बच्चों को भी 2 दफ़ा दे दें, लेकिन छोटा टीस्पून से 1 चमची दें सुबह और शाम। और बिल्कुल छोटे बच्चों को आप उंगली को अपनी डिप करें और बस उंगली में जितना आया है आपके, बस उतना ही उसे चटा दें। आजकल मौसम भी बहुत ख़राब चल रहे हैं, तो इसका इस्तेमाल आप करेंगे तो खांसी नज़ले से महफूज रहेंगे। जो भी आपकी तकलीफ़ है, गला ख़राब होना, आवाज़ बैठ जाना या खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, इन सब के लिए ये बेहद मुफीद है। इस शहद को खाने का तरीका ये है कि आप 1 स्पून को गर्म कर लें पहले चूल्हे पे। इससे बहुत जल्दी रिज़ल्ट आपको मिलेगा। खांसी वगैरह में बहुत जल्दी आराम आएगा। खाली स्पून को गर्म करना है। ये स्पून हमारा गर्म हो चुका है। मैंने इसे एक जार में रख दिया है। ये स्पून अभी हमारा गर्म हो रहा है। इसके अंदर मैं ये 1 चमचा डालूँगी। बस थोड़ी देर इसको इसी में रहने दूँगी ताकि ये शहद हमारा गर्म हो जाए अच्छी तरह से। जब शहद गर्म हो जाएगा, आप नीचे से चेक कर लें कि स्पून ठंडा हो गया है। अभी गर्म है, हल्का सा गर्म है अभी। पूरा इसको ठंडा होने दें स्पून को। स्पून ठंडा हो जाएगा और शहद गर्म हो जाएगा। अब ये ठंडा हो गया है। अब इसे आप बच्चों को खिला दें या बड़े खा लें। आप इसे चमचे को गर्म किए बगैर भी खा सकते हैं, लेकिन चमचा गरम करके इस तरह खाएंगे तो इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। तो उम्मीद है आपको मेरी ये रेमेडी पसंद आई होगी। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।